हेलो दोस्तों, प्रीतम इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का टॉपिक है DD3D सेटअप बॉक्स प्रॉब्लम, ऑडियो प्रॉब्लम। तो दोस्तों, इसमें ऑडियो साउंड नहीं है और ये IC ओवरहीट हो रही है। दोस्तों, चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। दोस्तों, वीडियो में बने रहें। देखिए, टीवी स्क्रीन पर भी ले जा रहे हैं दोस्तों। इसमें देखिए साउंड नहीं है, बिल्कुल ऑडियो नहीं है दोस्तों। इसका आवाज़ भी बढ़ा करके देख लें दोस्तों, कुछ भी नहीं हो रहा है, कुछ हो ही नहीं रहा दोस्तों, बस साउंड इसमें है ही नहीं। तो चलिए दोस्तों, मैं इसे अपना सर्विस सेंटर पर ले जाता हूं और वहां पर जा कर के देखता हूं कि इसमें रियल प्रॉब्लम क्या है। तो हमने अपने सर्विस सेंटर पर इसे लेकर आया हूं और मैं सबसे पहले इसको खोल लेता हूं दोस्तों। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसका वोल्टेज को चेक कर लेते हैं और मीटर को इधर लाते हैं। दोस्तों, जब भी आप वोल्ट को चेक करें तो 200 मीटर को 200 के रेंज में ही चेक करें दोस्तों, नहीं तो मीटर ख़राब हो सकती है। तो दोस्तों, इसका वोल्टेज को हम चेक कर लेते हैं। थ्री 3.3 वोल्ट, ठीक है। 16 वोल्ट, 22 वोल्ट, 26 वोल्ट है, कोई बात नहीं। 3.3 वोल्ट। तो दोस्तों, वोल्टेज ठीक है। यहाँ पर देख लेते हैं वोल्ट ऑडियो IC पे, जो कि ऑडियो इसमें प्रॉब्लम है, ऑडियो प्रॉब्लम है दोस्तों। वोल्टेज यहाँ पर भी ठीक है दोस्तों। दोस्तों, ये भी वोल्टेज ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, यहाँ पर वोल्टेज भी ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, चलिए एक बार इसका IC को हम रिमूव करके देख लेते हैं दोस्तों। दोस्तों, खोल करके हम इसे इस कार्ड को बाहर कर लेते हैं। इसको थोड़ा साइड कर देता हूँ दोस्तों। दोस्तों, हमने इस सबको चेक कर रखा है लेकिन कुछ नहीं हुआ। तो दोस्तों, हम इस IC को पर दिख रहा होगा दोस्तों, तो IC का नंबर है 4558D। तो मैं दिखा दे रहा हूँ। तो चलिए ठीक है दोस्तों, आपने देख लिए। और मैं इसका दोस्तों ये कैपेसिटर को मैंने चेंज कर करके देखा दोस्तों। यहाँ पे ये कैपेसिटर है, इसको भी चेंज किया दोस्तों, कोई फ़र्क नहीं है। तो खैर कोई बात नहीं, मैं इस IC को ही चेंज करके एक बार देख लेता हूँ। आप किसी भी कार्ड का, किसी भी IC, सबका IC सेम रहता है दोस्तों, आप लगा सकते हैं। कार्ड सेम होना चाहिए दोस्तों। मैं इस IC को पहले रिमूव कर देते हैं। इसे मैं यहाँ पर रख दे रहा हूँ दोस्तों। और दोस्तों, मेरे पास में एक कार्ड है, ये कार्ड है दोस्तों। मैं इसका IC को मैं बाहर निकाल लेता हूँ दोस्तों। इसका भी उतना ही नंबर है 4598 दोस्तों D। तो मैं इस IC को निकाल कर दोस्तों, ये IC को निकाल कर, इस IC को निकाल कर दोस्तों उसमें हम लगा कर देख लेते हैं। तो चलिए निकालते हैं इसका। दोस्तों, हमने इसका ऐसे निकाल लिया, इसको हम साइड कर देते हैं।
हम इस पर लगा देते हैं दोस्तों। दोस्तों हमने इस पर प्रॉपर ही आईसी लगा दिए हैं दोस्तों, आप देख रहे हैं। इस पर आईसी हमने बैठा दिया दोस्तों। और चलिए इसे हम एक बार अपने टीवी का स्क्रीन पर लेकर के चलते हैं और देखते हैं इसमें कि ठीक हुआ या नहीं, इसका साउंड आया या नहीं आया। तो दोस्तों इसका हम तार इसमें पहले कनेक्ट कर लेते हैं। मैं पहले ऑडियो का तार और वीडियो का तार दोनों को कनेक्ट कर दे रहा हूँ दोस्तों। वीडियो में बने रहे दोस्तों, देख लेते हैं इसका साउंड आया या नहीं आया है दोस्तों। दोस्तों इसका साउंड आ चुकी है, आप देख रहे हैं ये साउंड आ गया है दोस्तों। मैं कम बेसी करके भी देख रहा हूँ दोस्तों, साउंड पूरा क्लियर है दोस्तों। तो इसका ऐसे ही प्रॉब्लम था दोस्तों। क्या आप लोग भी वही सोच रहे हैं जो मैं सोच रहा हूँ? तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा दोस्तों तो कमेंट करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।